ਤੁਸੀਂ ਮੈਂ ਅਸੀਂ ਟੈਕਸ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਇਸ ਟੈਕਸ ਪਤਾ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਮਿਲਦਾ? 850 ਦਾ ਏ ਕਿਊ ਆਈ ਹੈ। ਜੇ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲ ਤੁਸੀਂ ਚਲੇ ਜਾਓ ਤਾਂ ਪੁਲਿਸ ਕੋਲ ਡੰਡੇ ਧੱਫੇ ਹੈ। ਜੇ ਅਸੀਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨ ਆਈਏ ਤਾਂ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਕੋਈ ਸ਼ਾਂਤਮਈ ਅੰਦੋਲਨ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਪਾਣੀ ਦੀਆਂ ਵਾਛਣਾਂ ਆਹ ਮਿਲਦਾ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਵਰੇਜ ਜੋਤ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਐਵਰੇਜ ਉੱਥੇ ਰਕਬਾ ਹੈ ਕਿਰਸਾਨੀ ਹੇਠ, ਉਹ ਹੈਗਾ 150 ਕਿੱਲਾ। ਇੱਥੇ ਕਿੰਨਾ ਹੈ? 2.5 ਏਕੜ ਨੀਗਾ ਇੱਥੇ। ਅਮਰੀਕਾ ਦੇ ਵਿੱਚ $500 ਬਿਲੀਅਨ ਦੀ ਸਾਲਾਨਾ ਸਬਸਿਡੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਖੇਤੀਬਾੜੀ ਸੈਕਟਰ ਨੂੰ। ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿੰਨੇ ਦਿੱਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਕਈ ਗੱਲਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਨਿਰਾਪੁਰਾ ਆਰਥਿਕ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਸਿੰਧੂ ਘਾਟੀ ਸੱਭਿਅਤਾ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਉਹਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਤੁਸੀਂ ਅਜੀਬੋ ਗਰੀਬ ਨਾਂ ਦੇ ਰੱਖਿਆ। ਹੜੱਪਾ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ? ਮੋਹਜੋਦਾੜੋ ਕਿੱਥੋਂ ਦਾ? ਵੇਦ ਵਿਦਾਂਗ ਕਿੱਥੇ ਲਿਖੇ ਗਏ ਹੈ? ਰਾਮ ਤੀਰਥ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਲਾਹੌਰ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਕਸੂਰ ਕਿੱਥੇ ਹੈ? ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਨੀਂਹ ਹੈ ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਹੈ। ਪੰਜਾਬ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਹੈ। ਮੈਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਹੋ। ਆਪਾਂ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕੋਈ ਬਹਿਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਤਾਨਾਸ਼ਾਹੀ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੰਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਠੋਕਣੀ ਹੈ। ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਆਵਾਮ ਦੀ ਆਕਾਂਖਿਆ ਨੂੰ, ਉਸਦੀਆਂ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚਿਣਕ ਦੇਣ ਵਾਲਾ, ਇੱਕ ਰਾਹ ਵਿਖਾਉਣ ਵਾਲਾ, ਇੱਕ ਬਾਰੀ ਖੋਲ੍ਹਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਅੰਦੋਲਨ ਮੰਨਦਾ। ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਸਪੋਕਸਮੈਨ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ। ਇਸ ਵਕਤ ਅਸੀਂ ਟਿੱਕਰੀ ਬਾਰਡਰ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਅਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਮੀਨੀ ਹਕੀਕਤ ਦਿਖਾਈਏ ਕਿ ਇਸ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਲਗਾਤਾਰਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚੱਲ ਰਿਹਾ। ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਕੁਝ ਸੂਝਵਾਨ ਲੋਕ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਕਲਾਕਾਰ ਲੋਕ ਨੇ, ਉਹ ਵੀ ਲਗਾਤਾਰ ਪਹੁੰਚ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਕੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਲਈ ਤਬਕਾ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਪ੍ਰਭਾਵਿਤ ਹੁੰਦਾ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਰਬੀ ਸ਼ੇਰਗਿੱਲ ਨੇ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਦੇ ਕਰਕੇ, ਆਪਣੇ ਗੀਤਾਂ ਦੇ ਕਰਕੇ ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਦਿਲਾਂ ਤੱਕ ਛਾਪ ਬਣਾਈ ਹੋਈ ਹੈ, ਪਰ ਨਾਲ ਦੀ ਨਾਲ ਬੜੇ ਸੁਲਝੇ ਹੋਏ ਇਨਸਾਨ ਨੇ, ਬੜੀ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਗਹਿਰਾਈ ਨਾਲ ਨਾਪਦੇ ਨੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਸਮਝਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਨੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸੰਘਰਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਦੇਖ ਰਹੇ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ, ਤਾਂ ਇਹ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਸਮਝਦੇ ਨੇ। ਬਾਈ ਜੀ, ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਤਸਵੀਰ, ਇੱਕ ਵੱਖਰਾ ਨਰੇਟਿਵ ਸੈੱਟ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਆਪਾਂ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਸਾਨੂੰ ਅੱਗੇ ਸਾਨੂੰ ਦਿਖਾਈ ਜਾ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਉਹ ਤੋਂ ਇੱਕ ਵਿਲੱਖਣ ਤਰੀਕੇ ਦੀ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜੀ ਆ ਉਪਜ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸ ਪੂਰੇ ਸੰਘਰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ, ਕਿ ਹੁਣ ਸਿਰਫ ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਕਹਿਤਾ ਉਹ ਅਸੀਂ ਮੰਨਣਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ, ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਹੱਕਾਂ ਲਈ ਸੁਚੇਤ ਹੋ ਗਏ ਹਾਂ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੀ ਨਜ਼ਰ ਆਇਆ ਇੱਥੇ ਆਣ ਕੇ? ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਸਿਆਸਤ ਦੀ ਨਵੀਂ ਨੁਹਾਰ ਇੱਥੇ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਇਉਂ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਰਿਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਟਿਵ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਸੀ ਹੈ ਆਹ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਲਿਮਿਟ ਤਾਂ ਹੀ ਪਹੁੰਚ ਗਈ ਹੈ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਜਿਹੜਾ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਆਵਾਮ ਹੈ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਤੁਸੀਂ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਜਿੱਤਦੇ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਨੋਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਚਾਹੀਦੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਵੋਟ ਔਰ ਨੋਟ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਉਹ ਐਡਾ ਬਣ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਧਿਰ ਸੀ, ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪੱਕ ਸੀ, ਉਹ ਹੁਣ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਪੈਰਵੀ ਕਰਨ ਵਾਲਾ, ਉਹਦਾ ਪੱਕ ਪੂਰਨ ਵਾਲਾ ਹੁਣ ਕੋਈ ਸਾਨੂੰ ਦਿਸਦਾ ਨਹੀਂ, ਅਤੇ ਸਾਨੂੰ ਇਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸੜਕਾਂ 'ਤੇ ਆਉਣਾ ਪਵੇਗਾ। ਮੈਂ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਇੱਕ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨੀ ਆਵਾਮ ਦੀ ਆਕਾਂਖਿਆ ਨੂੰ, ਉਸਦੀਆਂ ਖਾਹਿਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਚਿਣਕ ਦੇਣ ਵਾਲਾ, ਇੱਕ ਰਾਹ ਵਿਖਾਉਣ ਵਾਲਾ, ਇੱਕ ਬਾਰੀ ਖੋਲ੍ਹਣ ਵਾਲਾ ਮੈਂ ਅੰਦੋਲਨ ਮੰਨਦਾ। ਕਿਉਂਕਿ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਹੁਣ ਤਕਰੀਬਨ ਨਿਰਰਥਕ ਹੋ ਗਿਆ। ਸਾਡੇ ਹੁਣ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਨੂੰ ਹੀ ਆਪਾਂ ਬਾਈਪਾਸ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਆਪਾਂ ਆਰਡੀਨੈਂਸ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਕੋਈ ਬਹਿਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਬਾਤ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਤਾਨਾਸ਼ਾਹੀ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਗੱਲ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਸੰਗੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਠੋਕਣੀ ਹੈ। ਆਹ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਵੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਇਹ ਇੰਡੀਅਨ ਸਿਸਟਮ ਨੂੰ ਇੱਕ ਓਪਨ ਕਰਨ ਦੀ ਮੈਂ ਕਵਾਇਦ ਵੇਖਦਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਨਿਰਾਪੁਰਾ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦਾ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਇਹ ਹੋਂਦ ਦਾ ਮਸਲਾ, ਕੋਈ ਕਹਿੰਦਾ ਕਿਸਾਨੀ ਤੋਂ ਹੋਰ ਅੱਗੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਮੈਂ ਇਸ ਨੂੰ ਇਹ ਮੰਨਦਾ ਕਿ ਇਹ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਇਲੈਕਟਰਲ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਗਵਰਨੈਂਸ ਦਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਦੇਖੋ ਇੱਥੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ, ਆਪਾਂ ਇਸ ਵੇਲੇ ਟੀਕਰੀ 'ਚ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ। ਕਿਸਾਨ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕਹੀਏ ਬਦਹਾਲ ਹੈ ਹੀ, ਪਰ ਤੁਸੀਂ ਅਰਬਨ ਪੂਅਰ ਦੀ ਹਾਲਤ ਦੇਖ ਲਓ। ਜਿਹੜਾ ਸ਼ਹਿਰੀ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਕੋਈ ਗੁਰਬਤ 'ਚ ਰਹਿਣ ਵਾਲਾ, ਆ ਕੋਈ ਆਹ ਤਾਂ ਡਿਕਨਸ ਦੇ ਨੋਵਲ ਨਾਲੋਂ ਕਿਤੇ ਹੋਰ ਵੱਧ ਕੋਈ ਜਹਨਮ ਦਾ ਨਜ਼ਾਰਾ ਇੱਥੇ ਵੇਖਣ ਨੂੰ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਵੇਖ, ਖੁੱਲੀਆਂ ਨਾਲੀਆਂ, ਗਟਰ ਖੁੱਲ੍ਹੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਕੀ ਦਿੱਲੀ ਦੀਆਂ ਬਰੂਹਾਂ 'ਤੇ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੈ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਲਈਏ ਵੀ ਖੇਤ ਖਲਿਆਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਕੁਛ ਹੋਊਗਾ।
खेत कल्याण थोड़ा बच जाता है क्योंकि वो आप इन्ना माड़ा हाल नहीं कर सकते। बिल्कुल डिवेलपमेंट की जी गल करती है सरकार, कहती है ना कि सबका साथ सबका विकास। डिवेलपमेंट जिन्हों असी कहने वो डिवेलपमेंट है, वो तरक्की है या तरक्क है, ठीक है। तरक्की और तरक्क की जिहड़ी जिहड़ी आ तस्वीर आ अपना अंदोलन भी और जिते हो रहा आ दोवें इस इन्हां दे फर्क नूं नखेड़ रहे मेरी जाचे। और साडी तरक्की नहीं, साडा तरक्क है। और बाहरली तरक्की भी जिहड़ी है उहदे विच ही प्रॉब्लम्स हैं, पर साडा तां निरा तरक्क है। इत्थे तुसीं किसी नूं पुछ लो किहड़ा हाली लोकी रह रहे। सो मैं आखांगा आ लोकां दा जिहड़ा 70-75 साल दा जिहड़ा तजर्बा है, उस तजर्बे तो बाद लोगों ने यह जिमें भावें लोगों को भी अजे पता नहीं, पर मैं इं लगता कि अचेतन तौर पर लोग यह समझ रहे हैं कि आप इस सिस्टम नू बदल के इस तो ज़्यादा सुखाले होवेंगे, सानू सिस्टम बदलना चाहिए। बिल्कुल, क्योंकि इस वेले समय की डिमांड हैगी है, क्योंकि संविधान की असी जो गल करते संविधान सारे हक दिता, सानू हरेक नागरिक नू हक दिता, पर वो कितना कितने सानू दिखाया कुछ जाता पर उहदा नरेटिव कुछ सैट कर दिता जाता भी साढ़े लिए संविधान की परिभाषा ही बदली हुई है। इस करके बहुत ही गिणती दे विच लोक अजिहे ने जिहड़े संविधान नू मनदे नहीं इस वेले कि साढ़े लिए कुछ है ही नहीं, क्योंकि डबल पॉलिटिक्स हुंदी है, डबल संविधान दीआं गल्लां हुंदीआं, कुछ बंदे लिए होर संविधान है, कुछ बंदे लिए होर संविधान के मायने ने। तो अज असल मायने दिखाने की कोशिश हो रही है, इस विचों कितना कितने उन्होंने समझाने की कोशिश हो रही है भी संविधान सानू आले हक दिंदा। जिन्हें पीसफुल तरीके नाल संघर्ष चल रहा है सरकार दी इस वेले आप कह सकते हैं कि जोर लगा हुआ कि इहनू अग्रैसिव किया जाए, पर नहीं हो रहा। बड़े मैं तो सिदक सबर अदब की एक तस्वीर वेख रहा, मैं तो वेख रहा कि भी योजा असी तो कभी वेख्या नहीं। पंजाबी जिहड़े असी तो तुणक मजाश हुंदे आं अपने घरों के असं वेखते हैं कि असी बहुत ही गल किसी अपने घरोगी बंदे की नहीं सहारते। इतने जेडे सबर के नाल आप अंदोलन हुण तां लड़िया वो एक मिसाल है। सो मैं आखूँगा कि सानू इस तरह लड़ना चाहिए। और जिहड़ा साडा संविधान है, साडा संविधान सानू कई गरंटियां दिंदा है, पर वो गरंटियां साडे तक मुहैया कराउण वालियां जिहड़ियां इंस्टीट्यूशनस ने वो इंस्टीट्यूशन उन्होंने इंस्टीट्यूशनस नू पहला करप्शन का खोर लगा, तो हुण असी वेख रहे हैं बिग मनी का बिग कैपिटल का खोर लग रहा। और वो एक इस तरह के टोटैलिटेरियन मुहास तक सानू लै जाएगा जिथे तुहाडी मेरी कोई औकात नहीं रहनी। और साडियां आ तुसी जिहड़ा सोशल मीडिया वाले लोग हो, मैं इन्हां नू शाबाश देनी चाहांगा, इन्हां दा धन्नवाद करना चाहांगा। किते इन्हां ने जमहूरीयत दा पक्ष पूरिया, किते कोई नाम लेवा जमहूरीयत दा बचिया। बाकी जिहड़ा तुसी मेन स्ट्रीम मीडिया देखते हो उहदा तां उह की हो गया, वह किस तरह का दलाल हो गया, वह सानू सारिआं नू दिस रिहा है इस वेले। जिस तरह साडा ऐ चौथा धिर जिन्ना यह निघार वल जाएगा साडी जिंदगी उन्नी निघार वल जाएगी, दोवां दा जिहड़ा रिश्ता है दोवां दी निस्बत जिहड़ी है जुड़ी है। बिल्कुल, इस वेले क्योंकि बेशक असी कोशिश कर रहे हैं, पंजाबी मीडिया कोशिश कर रहा सच दिखाउण दी, पर इह सच कितना कितने नॉर्थ एरिया दे विच रह जांदा देश दे, ते जिहड़ा बाकी देश दे विच नरेटिव सैट किया जा रहा जां उत्थे तस्वीर पेश की जा रही है उन्होंने साफ तौर पर जदों असी बाकी लोग जिहड़े होर थावां तो आ रहे हैं बाकी सूबियां तो आ रहे हैं जदों असी नॉर्थ एरिया छड्ड दईए भारत दा तां उन्होंने ज़हन दे विच हले भी यही तस्वीर फिट की जा रही है कि वह तो खालिस्तान मंग रहे हैं, वह वखरा राज मंग रहे हैं, वह तो अपनियां होर वख-वख दी गल्लां कर रहे हैं, देश नूं तोड़न दीआं गल्लां कर रहे हैं। उधरले पासे हले भी नैशनल मीडिया यही नरेटिव सैट अनर्गल और निरी बकवास इस देश नूं बनाउण वाला पंजाबी है। जे तुसी आज तो 3000-4000-5000 साल पहलां चले जाओ तो तुहाडे कोल इस देश दे विच की है, तुहाडे कोल सिंधु घाटी सभ्यता तुसी कहिंदे हो उहनूं इहो जिहा तुसी अजीबो गरीब नां दे रख्या, हड़प्पा कित्थों दा, मोहनजोदड़ो कित्थों दा, वेद वेदांग कित्थे लिखे गए है, राम तीरथ कित्थे है, लाहौर कित्थे है, कसूर कित्थे है, इस देश दी जड़ी नहीं है वो पंजाब है, पंजाब हिंदुस्तान है, मैं हिंदुस्तान हाँ तुसी हिंदुस्तान हो, जे सिंध नहीं तो हिंद नहीं, राइट, सिंध तो तुसी गवा बैठे हो, हैं ते सिंध कितों वगदा सी, ओ तुहाडे मेरे खिते चों वगदा सी, तुहाडे मेरे सूबे चों वगदा सी, असी हिंदुस्तान दी नहीं हाँ, असी हिंदुस्तान दे वड वडेरे हाँ, सानू बच्चा ना समझो। इत्थों की जिहड़ी हिंदुस्तानी तहजीब जिहड़ी है जिहड़ी इहदी इहदा जिहड़ा तसव्वर है जिहड़ा संकल्प है वो पंजाबीयत दे नाल जुड़िया है। तुसीं तुहाडे कोल हड़प्पा मोहनजोदड़ो तो पहलां दी कोई शै नहीं पूरे हिंदुस्तान दे विच,
बड़ी अहम चीज़ है इस वेले जिस तरीके लगातार उलझाने दी कोशिशा एक बड़ी चीज़ अहम है। तुसी विदेशों के भी लगातार रहिंदे हो, इत्थे भी भारत के भी आउंदे हो, पंजाब के भी, खास करके तुसी उच्चे तौर पर कहिंदे हो कि पंजाब दे नाल अलग तरह का लगाव हैगा, तो जो कंपैरिजन करते जिहड़े इह कानून लियांदे जा रहे हैं कितना कितने यह भी कहा जा रहा कि अमेरिका के इदां दीआं चीज़ां पहले ही सीगियां, वॉलमार्ट वगैरह वो उत्थे पहले ही बने हुए, तुहानूं मॉल्स के जाके ही कणक लैनी पैंदी है, उत्थे ही जाके तुहानूं मक्की का आटा मिलता जां मक्की की जे असीं छल्ली लैनी होवे तां उत्थे जाके मिलती है, तो उही सिस्टम उही तर्क दे नाल उही तरीके नाल उलझाउण दी कोशिश इत्थे होणी शुरू हो गई है। तो कारपोरेट घराने तो सीधी खेती जाएगी तो जिहड़ा किसान आ साडी नीह है वह तो पुट्टी जाएगी। अमरीका दे विच 500 बिलियन डॉलर की सालाना सबसिडी दिती जाती है खेतीबाड़ी सैक्टर नूं, तुसीं इत्थे देख लो किन्ने दिती जाती है। कई गल्लां जिहड़ियां ने उहनां नूं तुसीं निरापुरा आर्थिक नज़र दे नाल नहीं वेख सकदे क्योंकि उस चीज़ का जिहड़ा तुहाडा पूरा माशरा पूरा समाज है उस नूं जिहड़ी उह वैल्यू ऐड करता है उसनों जो तक तुसी क्वांटिफाई करोगे नहीं उदों तक तुसी अपनी लागत का रोना नहीं रो सकते। जिवें एजुकेशन है, अमरीका तो फस्ट क्लास एजुकेशन A1 एजुकेशन जिहड़ी है वो 12वीं तक सारिआं नूं दिंदा और 1980s तक तो वो फस्ट क्लास पोस्ट ग्रैजुएट एजुकेशन दे रहे सी, पूरा यूरोप तुहानूं अज पोस्ट ग्रैजुएट एजुकेशन दिंदा, तुहानू हेल्थ केयर जिहड़ी है फस्ट क्लास मिलती है, तो तुसीं जे कंपेयर करना है तो उन्हां दी कोई एक गल चुन के इस तरह हाईलाइट करो बगैर कोई हवाला दिते हां तो आह तां गल नहीं बनती ना। जे तुसीं अमरीका दे नाल कंपेयर करना है फिर अमरीका दियां फिर बड़ियां गल्लां ने कंपेयर करन वालियां। अमरीका दी जिहड़ी एवरेज जोत है जिहड़ा एवरेज उत्थे रकबा है किसानी हेठ वह हैगा 150 किला, इत्थे किन्ना है 2.5 एकड़ निगा, इत्थे तुसी कंपेयर किवें कर सकते एक दूजे दे नाल। तां वी 150 किला होण दे बावजूद पूरा डिवेलप्ड इंफ्रास्ट्रक्चर होण दे बाद 500 बिलियन डॉलर की सबसिडी दित्ती जांदी है पूरे यूरोप च दित्ती जांदी है। मैं बड़ा टाइम स्पेंड करदा यूरोप दे विच, मैनूं शौक है, मैं उत्थे पुछदा तुसी सबसिडी कंपेयर ही नहीं कर सकते, ठीक है उत्थे हुण तुसी आ दसो तुसी मैं असी टैक्स दिंदे आ, टैक्स पता सानूं की मिलदा 850 दा AQI है, जे पुलिस कोल तुसी चले जाओ तां पुलिस कोल डंडे धप्पे है, जे असी गल्लां करन आईए तां जे आपां कोई शांतमई अंदोलन करिए तां पाणी दीआं वाछणा आ मिलदा। बड़ी हैरानी है भाजी कि 26 तरीक नूं 26 जनवरी नूं गणतंत्र दिहाड़ा मनाउणा सी, संविधान लागू करन दीआं गल्लां जिहड़ियां होईआं सी उस वेले किते वी सारे नूं अपने हक मिल सकन संविधान दीआं गल्लां करनीआं ने, तां दूजे पासे संविधान दीआं उह धज्जियां उड़ाईआं जा रहीआं कि जिहड़े पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे ने उहनां नूं अपनी राजधानी दे विच नहीं दाखल होण दित्ता। बिल्कुल भाजी बिल्कुल, इस तों वड्डी तुसीं किहड़ी तरदीद आखोगे, इस तों वड्डी किहड़ी तुसीं विडंबना आखोगे। साडे पंजाबीआं ने इस दिन वास्ते 90% शहादतां दित्तियां, इहदे विच काला पाणी दे विच सब तों ज़्यादा पंजाबी आए अगे, इस दे वास्ते सब तों ज़्यादा फाहे लवाए, इस दे वास्ते गुरु तेग बहादुर ने अपने आप नूं शहीद करवाया। मैं कल्ला इह नहीं कहिंदा कि इह सिखां दा अंदोलन है, इहदे विच होर भी खिते हैं पर तुसीं इस दे विच सिखां दा रोल अलग करके नहीं वेख सकते। हिंदुस्तान दे विच हमेशा जदों भी कोई लहर उठी है, कोई तहरीक खड़ी हुई है, कोई नवा पैंतड़ा वरत्या गया है, वह पहला पंजाब दे विच वरत्या गया। महात्मा गांधी ने जिहड़ी भी उन्हां दी स्ट्रैटेजी है, जिहड़ी भी उन्हां दी हिकमत है, उस तो पहला अपना नामधारी बाबा राम सिंह इन्हां दे जिहड़े अंदोलन लड़े गए है इन्हां दे विच वेखण नूं मिलदे है, जिहड़ा इन्हां ने उत्थों दे कपड़े साड़े है, जिहड़ा उन्हां दे नाल ना मिलवर्तन दी गल कीती है, जिहड़ियां जिहड़े इस तरह के नॉन कोऑपरेटिव जिहड़े भी पैंतरे है जिहड़ी स्ट्रैटेजीज़ ने वह सब तो पहला पंजाब की सरजमी तो उन्होंने सिर चुकया। हुण एक बार होर चुकया, पंजाब नूं अपनी बौद्धिक वाइटैलिटी का अपनी अपने जरखेस पुणे का मेरे ख्याल नाल एहसास नहीं है, आप मुहारे फुटती है गल पर आप फुट रही है। हुण तुसीं इस नूं भावें अज तुसीं इहनूं कुचल दिओ भावें तुसीं सानूं रगड़ दिओ दरड़ दिओ पर जिहड़ा साडा आइडिया तुसीं उस नूं मनफी नहीं कर सकते।
पंजाब ने जिहड़ा आ आइडिया शांतमई अंदोलन दा दित्ता आ बेमिसाल है, दुनिया रहिंदी तक इहदा नां रहेगा। अखीर ते हुण क्योंकि तुहाडी लोकां तक पहुँच इस करके है कि तुसीं गायकी बहुत अच्छी गाउंदे हो, लोकां नाल जुड़ियां होईयां गल्लां वी हुंदियां ने, अखीर ते जे दो बोल अपने दर्शकां दे नाल अपने स्रोतां दे नाल इस मौके ते जे कोई ज़हन दे विच लाइनां आ रहियां ने उह सांझियां कर। मैं तुहानू मेरा एक गीत सीगा मेरी तीजी एल्बम तो हिंदी दे विच, शायद तुहाडे दूसरे स्रोतियां तक भी पहुँच जावे, पंजाबियों नू मुखातब बड़े सारे ने पंजाबी स्रोते, मैं एक तुहानू नॉन पंजाबियों वास्ते भी एक गीत दे देना। कुछ ना होने से बुरी आधी क्रांति, ना बराबरी दस्तूर जहां वहां गुमशुदा शांति। कुछ ना होने से बुरी आधी क्रांति, ना बराबरी दस्तूर जहां वहां गुमशुदा शांति। बहुत गहरी चीज़ है, जे लोग समझ जानता है ये बहुत सारिया चीज़ा ने उन्होंने समझ आ जाएगी भी की कुछ हो रहा। अखीर ते जे पंजाबियों भी जड़ियाँ स्टेज तो दो लाइना जरूर। मैं एक जो गीत लिखा मैं अपनी जिंदगी दे सब तो प्यारे सज्जन वास्ते लिखा सी, और मैं अज इन्ह सारे पंजाबियों डेडिकेट कर रहा है क्योंकि इन्होंने जिस तरह मेरी जमीर हलूनी है, मैनू एक बार फिर नवा करता। तेरे बिन सानू सोने कोई होर नहीं लभना, जो दवे रूहानू सकून चुके जो नखरा मेरा, महा सारा कम के वेख्या अमरीका रूस मलेशिया, ना कितने भी कोई फर्क सी, हर किसे दी कोई शर्त सी, कोई मंगदा मेरा शीशा माव, कोई हुंदा सूरत तैफदा, कोई मंगदा मेरी सी वफा, ना को मंगदा मेरिया बलां वे तेरे बिन होर ना किसे मंगनी, मेरिया बलां तेरे बिन होर ना किसे करनी, धुप विच छां तेरे बिन। सुन रबी शेरगिल जिन्होंने अज इस टिकरी बॉर्डर ते आण के दर्शकों के रूबरू होकर उन्होंने हौसला अफजाई की है, तो नाल दस्या कि सानू असी किस दौर दे विच खड़े हैं, किस पड़ाव ते खड़े हैं, तो इस संघर्ष साढ़े लिए कितनी अहमियत रखता, तुसी इस बारे की सोचते हो अपने कमेंट्स नाल जरूर सांझे करो। सहयोगी दलवीर के नाल हरदीप सिंह भोगल, स्पोक्समैन टीवी, टिकरी बॉर्डर।